हेलो फ्रेंड्स, मेरा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूँ बच्चों को सर्दी खांसी ठीक करने के कुछ आसान घरेलू उपाय के बारे में। जी हाँ दोस्तों, छोटे बच्चों के सर्दी खांसी ठीक करने के कुछ आसान घरेलू उपाय के बारे में, जिसका आप प्रयोग करेंगे तो आसानी से छोटे बच्चे के खांसी सर्दी को आप ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो लाऊंगी वो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करती हूँ। तो फ्रेंड्स, बच्चों के सर्दी खांसी ठीक करने के लिए मैं कुछ ऐसा होम रेमेडी बता रही हूँ जिसका आप प्रयोग करके आसानी से बच्चों को सर्दी खांसी से छुटकारा दिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, छोटे बच्चों को प्रतिदिन, ज़्यादा छोटे ने जो कुछ खा सकता है उन बच्चों के लिए मैं बात कर रही हूँ, 2 से 3 लहसुन का कलिया छीलकर उसे खिलाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, लहसुन का कलिया शरीर को गर्म रखेगा और सर्दी खांसी से दूर करने में बहुत राहत मिलेगा। तो इसलिए प्रतिदिन ठंड के दिनों में 2 से 3 कलिया लहसुन का छीलकर और बच्चों को खिलाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, यदि बच्चे लहसुन नहीं खा पाते हैं, क्योंकि लहसुन बहुत ही कड़वा होता है, बड़े नहीं खा पाते तो बच्चे कहाँ से खाएंगे। यदि नहीं खा पाते, जो बच्चे खा लेते तो बहुत ही अच्छा है। यदि जो बच्चे नहीं खा पाते हैं तो उन्हें आपको करना क्या है, मैं जो यूज करती हूँ वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं अपने बच्चों को करती हूँ, सरसों तेल में लहसुन को गर्म करती हूँ। मैं कुछ लहसुन को कलिया को छील लेती हूँ, उसका छिलका हटा देती हूँ और उसको अच्छी तरह से कुचल देती हूँ। जी हाँ दोस्तों, उसको अच्छी तरह से कुचल देती हूँ और मैं लेती हूँ सरसों का तेल। सरसों का तेल को मैं पहले थोड़ी सी गर्म कर देती हूँ और उसके बाद उस लहसुन की कलियों को जिसको मैंने कुचल कर रखा है उसको उसमें डाल देती हूँ तेल में। और उसको जब तक ब्राउन ना हो जाए, यानी कि येलो कलर में थोड़ी ना हो जाए, ब्राउन कलर में जब आ जाए गर्म होकर पक कर, तो मैं उसको उतार देती हूँ और उसको ठंड करके मालिश करती हूँ। फ्रेंड्स, मालिश कैसे करना है, ज़्यादा ठंड कैसे कान से लगता है और सीने से, छाती से, यानी कि पैर के तलवे से, हथेली के तलवे से, तो आपको पैर के तलवे में अच्छी तरह से उस तेल को मालिश करना है। जी हाँ दोस्तों, उस तेल को आप अच्छी तरह से बच्चे के हथेलियों में, पैर के तलवे में अच्छी तरह से मालिश करें, सीना में अच्छी तरह से मालिश करें और कान में भी हल्का फुल्का लगा दें। फ्रेंड्स, यदि आप दिन भर में 2 से 3 बार ऐसा करते हैं तो बच्चे के सर्दी खांसी धीरे धीरे आराम लगेगा, यानी कि ठीक होने लगता है। 2 से 3 दिन तक यदि आप लहसुन तेल मालिश करते हैं बच्चों को गर्म करके, सरसों तेल में आप जो तेल करते हैं, लेकिन सरसों तेल ज़्यादा गर्म होता है, इसलिए बच्चों को ठंड के दिनों में सरसों तेल का ही मालिश करना चाहिए। उसमें आप लहसुन डाल देते हैं तो और तेल गर्म हो जाता है, तो बच्चों को बहुत राहत दिलाता है। तो आप लहसुन का तेल मालिश अवश्य करें। तो मालिश जब आप करते हैं तो हथेलियों में और पाँव के तलवे में और कान और सीने में अवश्य मालिश करें। ऐसा करने से सर्दी खांसी बहुत जल्दी राहत मिलेगा, यानी कि दूर होने लगता है, बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। और वो जो लहसुन बच जाता है पका हुआ, उसमें जो जिस लहसुन को आप गर्म किए हैं उस लहसुन के यदि बच्चा खा पाता है तो उसे थोड़ी सी खिला दे। वो थोड़ा सा जला टाइप लहसुन होता है, ब्राउन हो जाता है, तो खाने में थोड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि कड़वा लहसुन जो होता है कच्चे वाला वो बच्चे नहीं खा पाते, इसलिए उस लहसुन को आप खिला दे यदि खा पाते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसा करने से बच्चे का सर्दी खांसी बहुत आराम मिलता है सर्दी खांसी में, और धीरे धीरे सर्दी खांसी से छुटकारा मिलने लगता है। फ्रेंड्स, ठंड बहुत पड़ रही है, इसलिए आप इस घरेलू उपाय को ज़रूर आजमाएं, ज़रूर ट्राई करें। इससे बच्चों को बहुत राहत मिलने वाला है, बच्चे क्या बड़ों को भी आप कर सकते हैं। तो इससे आप सर्दी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारा दूसरा उपाय है अदरक। जी हाँ दोस्तों, अदरक खांसी के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो आप यदि बच्चे अदरक खा पा रहे हैं तो बच्चे को आप दे सकते हैं। यदि बच्चे नहीं खा पा रहे तो आप बड़े को भी दे सकते हैं। बड़े को प्रॉब्लम है यदि खांसी को तो उन्हें भी आप दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि बच्चे को देना है तो आपको लेनी है एक या हाफ अदरक का, मतलब गांठ लेना है 1/2 इंच का, और उसको आप अच्छी तरह से, यानी कि कुचल लें या आप उसको अच्छी तरह से मिक्स कर ले, ग्राइंड कर ले, जो भी करना है आप उसे अच्छी तरह से कर ले। और उसको आप ग्राइंड करके उसका आपको जूस निकालना है और उस जूस में आपको थोड़ी सी गुड़ मिला देना है। जी हाँ दोस्तों, गुड़ गर्म होता है और सर्दी खांसी के लिए भी गुड़ अच्छा होता है। तो आप अदरक, क्योंकि कड़वा होता है, बच्चे नहीं खा पाएंगे,
इसलिए आपको उसमें थोड़ी सी गुड़ मिला देना है उस जूस में और अच्छी तरह से मिलाकर यदि आप गर्म करना चाहते हैं तो गर्म कर सकते हैं। यदि आप गर्म करना नहीं चाहते, यदि बच्चे ऐसे ही खा लेते हैं तो आप उससे ऐसे भी दे सकते हैं। तो आप अदरक का रस में थोड़ी सी गुड़ मिलाकर भी बच्चों को खिला सकते हैं। इससे भी सर्दी खांसी में बहुत आराम मिलता है और आप दिन में 2 से 3 बार देते हैं तो इससे भी सर्दी खांसी से बहुत जल्दी छुटकारा मिल जाता है और आप आसानी से इसे करके बच्चे से को सर्दी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। यदि आप बड़े को दे रहे हैं तो आप अदरक का रस में यानी कि जूस में आपको काली मिर्च भी डाल सकते हैं और तुलसी का पत्तों को भी डालकर अच्छे से उसको गर्म करके दे सकते हैं। इससे बहुत जल्दी सर्दी खांसी ठीक हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं जो घरेलू उपाय बताई हूँ सर्दी खांसी ठीक करने के लिए, ये मेरा अपना आजमाया हुआ घरेलू उपाय है। मैं इसे हमेशा ठंड के दिन में अपने बच्चों को देती हूँ और करती हूँ। इससे बहुत ही फ़ायदा मिलता है और ठंड के दिनों में बच्चों को या बड़ों को देना ही चाहिए। इससे बहुत जल्दी सर्दी खांसी में राहत मिलता है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस घरेलू उपाय को आजमा सकते हैं, अपने बच्चों को दे सकते हैं और तेल से मालिश कर सकते हैं। बहुत फ़ायदा होगा। तो आप भी इसे ट्राई करके ज़रूर देखें। यदि वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे। यदि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो लाऊंगी वो आपको सबसे पहले मिलेगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलती हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। बाय बाय, टेक केयर।